आप क्या कहना चाह रहे हो, कितनी प्यारी जर्नी आपके लिए रही है, कितनी मेमोरेबल? मेमोरीज़ तो बहुत सारे, बहुत अच्छे मेमोरीज है इस सीज़न से. फर्स्ट ऑफ़ ऑल आई लाइक टू से कि ये सीज़न आई थिंक स्पिट्सवे की सबसे बेस्ट सीज़न है, और इस सीज़न में यहाँ तक पहुँचना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आई थिंक 30 से ज़्यादा कंटेस्टेंट्स थे, सबसे लड़ना पूरा बिल्ला हमारे अगेंस्ट, और फिर भी यहाँ तक पहुँचना एक बड़ी बात है. लिटरली सेइंग कि सबको हरा के वहाँ तक, यहाँ तक पहुँच गया, जिसको भी जिसने बोला कि आपको निकालूंगा, इसको निकालूंगा, इनको निकालूंगा, कुछ नहीं कर पाते यार हम यहाँ तक है. तो रीचिंग इज़ अ बिग बिग थिंग फॉर मी, बिकॉज बाकी सारे शोज़ में मैंने तो फिनाले तक गया हूँ, रोडीज में, बिग बॉस कनाडा में, और तीसरा शो है जहाँ मैं फिनाले तक गया हूँ, रोडीज में सेकेंड आया मैं रनर अप. सो या आई थिंक दिस माइट बी माई लक्की चार्म, हू नोस, एंड इफ आई विन दिस नथिंग लाइक इट, विनिंग वन ऑफ द बेस्ट रियलिटी शोज इन इंडिया is a huge deal. It will be a stepping stone for his success. I'm actually very happy that he's reached the finals. Ever since he came back from Splits Villa, I just knew that, you know, this time I have a good feeling that he's reached the finals and he's put on a show. Overall, I'm happy with his performance, and all my friends are also really watching it and saying he was unique and different from everyone else. So it's nice to hear it from everyone. Talking about your gut feeling. The gut feeling, yeah, I'm always going to side with my brother. Come on. But this time I think he had also feeling that he wanted to go, and we also thought, okay, with certain conditions, with certain guidelines, yeah. I told him we can go. मुझे भी सुनना है गाइडलाइंस. एक गाइडलाइन तो ज़रूर है कि अगर आप कोई रियलिटी शो कर रहे हो अभी, वो भी डेटिंग वाला, तो उसके लिए पैसा ज़रूर मिलना चाहिए. This time I told him, no, you have to go. Yeah, so you are supporting him. Last year you were not, but this year you said, yeah, you can try. In Germany, there should be going lots of, like, sablon ke against there, they were planning against him. Seeing your son, it feels so bad that sablon ke khilaaf khel rahe hain. But how do you motivate, like, what was the inner thought when you saw all this? No, see, good question. In a game, it is a competition. Right, everyone will be fighting against each other, yeah. And everyone wants to remove the other one. Yeah. So there is no friends or brothers or sisters at the end of the day. The format is like that, yeah. That you have to vote out your own friend, yeah. Or your own brother. Yeah. So the game is like that. So from the initial days itself, you, if you are not in that zone, like brother and friend zone, then your journey will go very far. What are the heart of mom saying that? Yeah, it's a game. He have to win the show, so there is no relationship will not come in between in winning actually. So he did. This question for both of you. You play Akriti. What do you say about the chemistry? Yeah, they had a very good chemistry. I think the connection was very good. He made a right choice. I think there were some qualities which were vibing with each other. Something he was. Negative in something and she is negative in something, maybe that too made positive. Kya baat hai, he wants to continue with Akriti, so continuation part we don't know. It is a long journey, we are not sure because future we don't know. They are very young in fact, so there is no question of marriage or certain things which is as early as possible. No, it's not possible. It's a very long journey. Let us see how it goes. And you have seen the whole episode? Yeah, they can. Yeah. Because he is there, I have watched that. Apart from that, what do you think about him? Any reality show? Because it's a lot of people. Is there your name for the publicity? Is there something? I have heard that there is a pitch of name. If it happens, then great. What will happen? And if it doesn't happen, then काफ़ी सारे हैं रियलिटी शोज़ जो मैं करना चाहता हूँ. आई एम अ परफॉर्मर, यू गैस हैव ऑल सीन दैट. सो खतरों के खिलाड़ी समथिंग आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू डूइंग, कि वहाँ की चैलेंजर्स परफॉर्मेंस बहुत ही होते, बहुत मुश्किल होते हैं, एंड आई फील लाइक आई एम रेडी फॉर आई मेड टाइप ऑफ सिचुएशन जहाँ मैं मेरा बेस्ट दे सकता हूँ और खुद को पुश कर सकता हूँ. दूसरा आता है डांस, दिखला ऑब्वियसली अगर ऑफर आता है तो ज़रूर मैं करूँगा.
when it comes to web series, movies, तो वो उसके लिए auditions कर रहा हूँ मैं. And it's going great for now. The journey has scaled a little bit from Splitsvilla. ऐसा नहीं है कि no, I wasn't doing it before this. इससे पहले भी मैं यही कर रहा था, modeling, acting कर रहा था. तो इसके बाद भी मैं वही करूँगा, modeling, acting. और अगर reality show मिल जाता है, great. Because coming from a background which is non-filmy, जहाँ कोई godfather नहीं है और we don't have our own production houses, तो ना मुश्किल हो जाता है नो मूवीज़ वेब सीरीज़ करना. लेकिन रियलिटी शोज गिव अस अ ग्रेट प्लेटफॉर्म वेयर वी कैन शोकेस आवर स्किल्स एंड वी कैन शो पीपल हु वी आर. इफ दे लाइक अस, मेबी दे विल ऑफर अस रोल. हां, सो हैव यू एवर फील लाइक हाँ हाँ म्यूज़िक वीडियोज़ में तो बहुत फील कर चुका हूँ ऑलरेडी कि या फिर इसकी छोटे भाई या फिर सहेली या फिर कजिन कर रहे म्यूजिक वीडियोज ऑफ मी एन मिनट में. एंड दैट हैपेंस, इट्स नॉट ओनली नेपोटिज्म. इसमें बहुत कुछ चीज़ें होती है, कास्टिंग काउच, देयर इज नेपोटिज्म, देयर इज सो मेनी थिंग्स इंक्लूडिंग मनी. सो फेसिंग ऑल दैट, रीचिंग अ पॉइंट वेयर आई एम राइट नाउ, आई एम फीलिंग वेरी गुड, वेरी स्ट्रॉन्ग. ऑल दैट यू हार्ड वर्क, डिटर्मिनेशन, passion and destiny takes you where you want to go. And lastly, aap ye bete ko kya kehna chahoge, like baap ka dil hamesha kuch na kuch hota hai ki jo cheez chupa lete hain, like what would you like to say to your son right now, aise kuch cheez jo aap unko aur mil gayi hai, proud obviously, kya kehna chahoge apne bete ke bare mein? I know, see, I am very proud and happy. That only one thing I wanted to tell him is that I was quite happy with this नहीं मैन, नथिंग. आई एम वेरी प्राउड ऑफ हिम. व्हाट एवर पॉजिटिव्स, व्हाट एवर, व्हाट डू यू से? आप दिखने वाले हो क्या? नहीं नहीं, दिस इज नॉट फॉर मी, दिस इज ओनली फॉर हिम. ही इज अ स्पोर्ट्स पर्सन. आई एम अ स्पोर्ट्स पर्सन, सो आई एम गोइंग टू परस्यू करियर इन स्पोर्ट्स. सो ही इज रिप्रेजेंटेड कर्नाटका. ओके. Yeah. This year he played Santosh Trophy, so he is pursuing his career in football. Yeah. So I'm in sports, he's in acting and reality shows. और दोनों माँ बाप टेंशन हो रहा है यार, कहाँ फंस गया हमें, कोई स्टेबल इनकम नहीं है. लेकिन नहीं, सब बढ़िया है. But having their passion, passion actually. True that. Always बहुत सपोर्टिव है माँ बाप, हमेशा बोलते हैं पैशन भी फॉलो करो, लेकिन उस सेम टाइम थोड़ा दिमाग भी यूज़ कर लेना और वर्क हार्ड, लुक एट द फ्यूचर, हैव अ बैकअप इस वजह से. बट सेम टाइम दे नेवर से नो, डू नॉट पर्स्यू योर पैशन, दे ऑलवेज फॉर अस एंड सपोर्टिंग अस. एंड लास्टली, जैसे अपने फैन को क्या कहना चाहिए? ये फैंस को यार देख, आई थिंक जनता के प्यार कमाना बहुत ही मुश्किल चीज़ है और कमा सकते, लेकिन जनता के प्यार नहीं कमा सकते इतनी आसानी से. तो इतना प्यार दे रहे हो आप लोग मुझे, तो थैंक यू सो मच. आई विल फॉरएवर बी ग्रेटफुल. I'll make you guys proud and you'll see me very, very soon. Thank you so much. Thank you. हाँ, यहाँ तक बच्चा पहुँचा, हमको तो बहुत प्राउड फील हो रहा है, क्योंकि उसके नाम से हमको पूरा, मेरा गढ़वाल रीजन, मेरा उत्तराखंड रीजन, मुझको उसके नाम से जाना जा रहा है. तो मुझे लखनऊ में पूरी उसकी तरफ से मेरे को पहचाना जा रहा है, तो हमको बहुत प्राउड फील हो रहा है. वो कैमरा फेस नहीं कह रहे ना आज तक, इसलिए गर्व महसूस होता है. वो पूछ रहे कैसा लगता है आपको? अच्छा लगता है. वन लाइनर. आपने शो देखा है जब आदिति शो पे जा रही थी, तो मतलब शो में आपने देखा होगा तो आदिति तो सब लोग एकदम उनके खिलाफ थे शो में, बेचारे अकेली बजरंग के साथ के पास. नहीं, ऐसा है कि उसके खिलाफ होने से फर्क नहीं पड़ता, खिलाफ होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है. कि हमारे जनरल बिपिन रावत ने बोला कि हम ढाई मुद्दों पर लड़ रहे हैं, ढाई फ्रंट पर लड़ रहे हैं, तो उसके सामने ढाई मुद्दे कुछ भी नहीं है. ऐसा हमको कुछ वो नहीं होता कि अकेला लड़ लेगी सामने.
नहीं नहीं डेटिंग शो का वो नहीं है कि बच्चे पहुंच गए अभी वहां पहुंचे हैं तो उन्होंने अपना कनेक्शन ढूंढा, तो जो भी करेगा तो अपने सोच समझ के करेगा, अच्छा करोगे अपने लिए अच्छा होगा, बुरा करोगे अपने बुरा होगा, यही हमारा वो है कि मतलब जो भी करोगे अपने लिए अच्छा करोगे, बस ये हमारा वो है। नहीं बॉन्डिंग तो हमको शुरू से ही अच्छी लगी है, उसमें कोई दो राय नहीं कि उसने गलत कनेक्शन चुना है, क्योंकि डे वन से लेकर डे लास्ट तक दोनों इकट्ठे रहे हैं, इधर उधर दोनों ने कहीं इधर उधर नज़रें नहीं हटाई है, तो हमको अच्छा लगा। कंटिन्यू करेंगे, जीते जीत के लिए हम कंटिन्यू करने के, जीत तो कहीं भी जो भी जंग है जीतो। फीलिंग तो बहुत बड़ी हो गई कि देखो अभी इसको करोड़ों लोगों की जो हमारे पास मीडिया देख रहे हैं, हम डेली उसका यूट्यूब देख रहे हैं, तो उसके ढेर सारे उसके चाहने वालों की फ़ोन आ रहे हैं, हम चेक कर रहे हैं, वो सब कर रहे हैं, तो हमको अच्छा लग रहा है। हमको तो हमारे गांव वाले तक नहीं जानते थे, क्योंकि हम तो प्रदेश लखनऊ में आ गए, आज उसके चलते मेरा पूरा गढ़वाल रीजन जान रहा है, पूरा लखनऊ जान रहा है, पूरा उत्तराखंड जान रहा है, तो हमको बहुत अच्छा लग रहा है। टफेस्ट पार्ट मेरे लिए कोर्ट रूम था, जो आपने चैलेंज देखा होगा, तुम सबने देखा होगा, वो चैलेंज मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि सभी लोगों का एक एक दो दो घंटा चला था, मेरा चार घंटा चला था, और सबसे ज़्यादा मेरी ही चीज़ें दिखाई गई जो कि मुझे फेयर नहीं लगी, कि बहुत सारे लोगों की चीज़ें काटी गई और मेरी ही चीज़ें दिखाई जा रही है, और इसलिए दिखाई जा रही है क्योंकि ऑलमोस्ट सारे लोग रोडीज से आए हुए हैं, तो उनका हर एक बंदे का कॉन्टेंट दिखना चाहिए, तो शायद वो कहीं ना कहीं मेरे पर फायर बैक हो गया। और उस दिन भी मैंने कुछ कह सकते मैं ज़्यादा फट चुकी थी, क्योंकि मैं ज़्यादा चीज़ें पर्सनल नहीं ले पा रही थी, मेरे लिए भी वो सारी चीज़ें नहीं थी कि नेशनल टेलीविजन पे कोई पर्सनल जा रहा है मेरे, और मैं डिपेंड करने के लिए मेरे पास कुछ प्रूफ भी नहीं है कि मैं फ़ोन में दिखाऊं या कुछ भी, मैं कुछ नहीं प्रूफ कर सकती, तो उस पॉइंट पे मैं बहुत ज़्यादा फट गई थी, और फिर मुझे लगा कि यार जो भी हो रहा है गलत हो रहा है, और मुझे लगा कि सब शैटर हो जाएगा, बट जशवंत आया तो होपफुली मुझे लगा कि अब सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, बट अगेन जब शिवेद बाहर से मतलब बाहर से वापस अंदर आया, वही अगेन वही चीज़ें रोटेट सर्कुलेट होने लगी, तो वो मुझे काफ़ी ख़राब लगा, एंड कहीं ना कहीं मुझे उसकी वजह से पावरफुल भी लगता था कि यार जब जितने बार मैं गिर रही हूँ मैं उतनी बार पावरफुल बन रही हूँ, और एक अलग सी आग आ रही कि इन सबको बताने कि मैं क्या चीज़ हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ, मेरे अंदर क्या पोटेंशियल है, तो अच्छा लगा था कि अच्छा हुआ मेरे साथ इतने लोग अगेंस्ट गए, सो दैट मैं अपने इंटरनल पावर जान सकी मैं कितनी स्ट्रांग हूँ। मैं बचपन से अपनी बहन को फॉलो करता आ रहा हूँ गेम्स में भी, जब ये बैडमिंटन खेलती थी तो मैं भी पापा से बोलता था मेरे को भी कोई स्पोर्ट्स खेलना है, तो जो भी मेरे को इंकरेज मिला है वो मेरी बड़ी बहन से मिला है, मेरे को बहुत प्राउड फील होता है वो इस मुकाम तक पहुँची है, और मैं चाहता हूँ कि और बहुत बड़े लेवल पर जाए, है ना? सच में चाहते हैं ना, हंस रहा है पीछे से, बीच में हंस रहा है। सबसे पहले जशकृति फैमिली, थैंक यू सो मच, तुम लोगों ने डे वन से मेरा साथ दिया था, क्योंकि डे वन में लवर से ज़्यादा मेरे हेटर्स हो रहे थे, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं थोड़ा ज़्यादा बोलती हूँ तो बहुत जल्दी इजी टारगेट हो जाती हूँ, बट जशकृति फैमिली ने मुझे डे वन से सपोर्ट किया है, नाउ अब टेबल ऐसी टर्न हो गई कि लोग मुझे बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं और हेटर्स लाइक कम के बराबर हो गए, तो जशकृति फैमिली मेरे लिए डे वन से खड़ी थी और आज तक खड़ी हैं, और मैंने उनको बोला था कि मैं उनको प्राउड फील कराऊंगी, एंड आज वो दिन है जहां मैं आपको प्राउड फील करा रही हूँ। टिकट टू फिनाले खेला मैंने, शिवेद को आउट किया और दिग्विजय को आउट किया सेमीफिनाल उसमें टिकट टू फिनाले पे, वो टिकट टू फिनाले हम लोगों ने अर्न किया है, राइट? तो मुझे प्राउड फील होता है खुद पे, जशवंत पे, और अच्छा लग रहा है बस। थैंक यू सो मच गाइस। नहीं, हमारी बातें ऐसी कोई नहीं कि हमारी बातें नहीं हो पाती, हम तो खुल के बात करते हैं, है ना? तो हम चाहते हैं कि आप अपना मुकाम हासिल करिए, आसमान बहुत ऊंचा है, बहुत लंबी छलांग मारिए, उसमें कोई दो राय नहीं है, लंबी रेस है तो जीतना तो पड़ेगा, जीत तो जीत। थैंक यू सो मच। थैंक यू।
आपको इनका कनेक्शन कितना कितना रियल और कितना अच्छा लगा? नकली है दोनों के, ये बोलूं क्या? No, and I like them. That's why I'm here. I'm very fond of them. I really like them. Bye guys. Thank you. हेलो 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 हेलो